أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سب دوست محبت اور خلوص کے ساتھ جھوم جھوم کے درود شریف پڑھیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ ہے لیس من عبد یصلی علیہ الا بلغنی صوتہ حیث کان کہ کوئی بندہ کہیں مجھ پر درود پڑھے اس کی آواز میں خود سنتا ہوں تو یہ ذہن میں رکھ تو یہ ذہن نشین رکھتے ہوئے ایک مرتبہ پھر درود شریف پڑھیے جھوم جھوم کر الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله تجھے یہ جو آیت کریمہ بندہ نچیز نے آپ کے سامنے پڑھی وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین اور ہم نے آپ کو بھیجا مگر رحمت بنا کر تمام جہان کے لیے تو محسن کائنات صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ الصلاۃ والسلام ربیع الاول شریف کا مہینہ آ پہنچا اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام ہمارے محسن کائنات صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ ہستی ہیں کہ جن کی آمد سے قبل ایج آف اگنورنس تھا زمانہ جاہلیہ کا زمانہ تھا اور یہ وہی ہستی ہیں کہ جن کا آنا تھا کہ رحمت نازل ہوئی جن کا آنا تھا کہ زمانہ جاہلیہ اختتام کو پہنچا جن کا آنا تھا کہ رحمتوں کا نزول ہونا ایک مرتبہ پھر شروع ہوا تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام وہ ہستی تھی تاجدار دو جہاں شاہ سوار لا مکان مالک زمین و آسمان روح کن فکان حضور پر نور شافع یوم النشور حبیب رب غفور احمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کا زمانہ مبارک تھا کہ جب آپ تشریف لائے تو زمانہ جاہلیت کا اختتام ہوا اس زمانے کے اندر بت پرستی اپنے عروج پر تھی 360 بت تو صرف کعبے کے اندر تھے اور یہ آپ کا آنا تھا کہ رحمت نازل ہوئی اس یہ وہی وقت تھا زمانہ جاہلیت کا کہ اس وقت لوگ اپنی اولادوں کو اپنی بیٹیوں کو زندہ درگو کیا کرتے تھے دے یوز ٹو بری دیم الائیو ان کو زندہ درگو کیا کرتے تھے اور پھر بات یہاں ختم نہ ہوئی وہ اس پر فخر محسوس کیا کرتے تھے اپنی بیٹیوں کو زندہ درگو کر کے وہ اس پر فخر محسوس کیا کرتے تھے مگر یہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا آنا تھا یہ محبوب الہی کا آنا تھا یہ خدا کے محبوب کا آنا تھا کہ یہ عادت بھی ختم ہوئی یہ عادت بھی اختتام کو پہنچی یہ وہی جاہلیت کا زمانہ تھا حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے تشریف لانے سے پہلے یہ وہی زمانہ تھا کہ اس زمانے کی جو عرب ٹرائبس تھیں وہ 40-40 سال ایک چھوٹے سے مسئلے کے اوپر جنگ چھیڑ دیا کرتی تھیں کسی نے
किसी की ऊँटनी को ले लिया, किसी ने किसी ऊँटनी को मार दिया, तो इसी बात के ऊपर 40 साल जंग छिड़ी रही। तो ये हजूर अलैहिस्सलाम का तशरीफ़ लाना था कि ये ज़माना जाहिलियत ख़त्म हुआ। हज़रत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा आप फरमाती हैं, हज़रत आमना रदी अल्लाह ताला अन्हा आप फरमाती हैं कि जब आप हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो मेरे बदन से एक नूर निकला जिससे शाम के मोहल्लात रोशन हो गए। सुभान अल्लाह। ये हजूर अलैहिस्सलाम की शान मुबारक कि जब आप आए तो चार दांग आलम रोशनी हो गई, आप थे कि नूर ही नूर फैल गया और ये जो अंधेरे थे वो ख़त्म हो गए। हज़रत इमाम हज़रत शेख सादी शराजी रहमतुल्लाह अलैह आप क्या फरमाते हैं, हम पढ़ते हैं अपने सलाम में, बलगल्लोला बेकमाले कशफत दुजा बेजमाले हसन जमी ओख साले सल्लु अलैहि व आलिहि सल्लु अलैहि व आलिहि। तो हज़रत शेख सादी शराजी रहमतुल्लाह अलैह क्या फरमा रहे हैं, कशफत दुजा बेजमाल ही, कशफत दुजा बेजमाल ही, कि ये आप थे कि आप आए तो अंधेरे दूर हो गए, ये आप थे कि आप आए तो अंधेरे दूर हो गए, नूर आ गया। तो इस तरह आपके आने से बरकतें नाजिल होना शुरू हुई, नूर हर तरफ छा गया। अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है कुरान पाक के अंदर, उल मताउ दुनिया कलील। तो अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान पाक के अंदर क्या फरमाया, ये जो दुनिया की जो नेमतें हैं अल्लाह तबारक व ताला ने इसको कलील फरमाया, मगर फिर अल्लाह तबारक व ताला ने आगे फरमाया एक और जगह के ऊपर कुरान पाक के अंदर, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअथ फीहिम रसूलम मिन अन्फुसिहिम यतलु अलैहिम आयातिहि व युज़क्कीहिम। तो लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअथ फीहिम रसूला जो फरमाया, तो बेशक अल्लाह का बड़ा एहसान हुआ मुसलमानों पर कि उनमें उन्हीं में से एक रसूल भेजा। तो हजूर अलैहिस्सलाम कि ये शान मुबारक है कि अल्लाह तबारक व ताला खुद फरमाता है कुरान पाक के अंदर कि हजूर अलैहिस्सलाम का भेजना मुसलमानों के ऊपर एक एहसान हुआ। तो एक ऐसी शान पाक है हजूर अलैहिस्सलाम की, ताजदार दो जहां की, शाह सवार लामकां की, कि एक मर्तबा तो एक जगह तो कुरान पाक के अंदर दुनिया की तमाम नेमतों को कलील फरमाया, दुनिया की तमाम नेमतों को कलील फरमाया, बहुत थोड़ा फरमाया, मगर फिर जब बात आई अपने हबीब की, जब बात आई अपने यार की, ताजदारे दो जहां की, शाह सवारे लामकां की, तो फिर अल्लाह तबारक व ताला ने क्या इरशाद फरमाया, अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया कि ऐ मुसलमानों तुम पर बड़ा एहसान हुआ है कि तुम में भेजे गए हैं हजूर अलैहिस्सलाम। रबीउल अव्वल शरीफ का महीना आ पहुंचा और ये महीना मेरे पीर मुर्शिद सैयदी शेख मोहम्मद मोहसिन मुनव्वर यूसुफ़ी मेरे किबला व काबा उनके नज़दीक इस महीने की बड़ी बरकतें हैं। आप फरमाते हैं कि कई उलमाए कराम का इस बात के ऊपर इजमा है, कंसेंसस है कि वो फरमाते हैं कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी की वजह से इस लैलतुल कद्र के महीने से भी ज़्यादा रबीउल अव्वल के महीने को मुकाम मिला है, क्योंकि अगर लैलतुल कद्र में नज़ूले कुरान हुआ, अगर लैलतुल कद्र में नज़ूले कुरान हुआ तो 12 रबीउल अव्वल को साहिब कुरान की आमद हुई।
12 रबीउल अव्वल को साहिब कुरान की आमद हुई। तो ये तो वो हैं जिनके बारे में सिर्फ मुसलमानों ने ही नहीं तारीफ की, नॉन मुस्लिम्स ने, डिसबिलीवर्स ने, तारीफ सब ने की। आपकी सदाकत की गवाही काफिरों ने भी दी। तो हुआ ये कि काफिरों की मुसलमानों के साथ जंग छिड़ चुकी और हमेशा से, तब से आज तक एक जंग है, एक कन्फ्रंटेशन है। तो एक बहुत बड़ा, ये लोग आपस में बैठते हैं, ये जो नॉन मुस्लिम्स हैं, और इन्होंने कहा कि ये जो मुसलमान हैं ये दुनिया की सबसे बड़ी ताकत बनते जा रहे हैं, तो क्या हरबा अपनाया जाए कि इनको रोका जाए, क्या हरबा अपनाया जाए कि इनको रोका जाए। सब कुछ करके देख लिया, जंगे करके देख लें, सब कुछ करके देख लिया, मगर मुसलमान थे कि इनके नंबर्स कम ना हुए, ये बढ़ते ही गए। तो फिर बड़े बड़े पादरी इकट्ठे हो गए, बड़े बड़े मिशनरीज इकट्ठे हो गए। कॉन्स्टेंस पैडविक उनमें से एक बहुत बड़ा पादरी हुई, एक औरत थी कॉन्स्टेंस पैडविक, बहुत बड़ी के इन नॉन मुस्लिम्स की एक जानी पहचानी हुई, जिन्होंने दूसरे मज़हब के लिए बड़ा काम किया। तो उनसे कहा गया कि जी आप कोई हल बताएं कि किसी तरीके से मुसलमानों को शिकस्त दी जाए। कॉन्स्टेंस पैडविक, तो कॉन्स्टेंस पैडविक ने बड़ा, उसने कहा कि भाई एक ही तरीका है कि मुसलमानों को रोका जा सकता है, और वो ये है कि उनके अंदर जो इश्क रसूल की शमा रोशन है उसको ख़त्म कर दो। तो ये नॉन मुस्लिम्स का भी इस बात के ऊपर एक कंसेंसस है कि अगर किसी चीज़ ने इन मुसलमानों को एक रखा हुआ है तो वो इश्क मुस्तफ़ा है, वो हुजूर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत है, ये उनकी मोहब्बत की शमा है उनके दिलों के अंदर जो कभी बुझती नहीं, और जब तक ये शमा रोशन रहेगी कयामत तक हम मुसलमानों का झंडा ऊंचा रहेगा। और इसी बात को इलामा इकबाल ने भी फरमाया, उन्होंने फरमाया कि अगर मुसलमानों को एक होना है, ख़ास तौर पे अगर हिंदुस्तान के मुसलमानों को एक होना है, अगर मुसलमान कौमों को एक हो जाना है, तो उसका सिर्फ एक हल है, उसका सिर्फ एक हल है कि उनके दिलों के अंदर इश्क़ मुस्तफ़ा को डाल दिया जाए, उनके दिलों के अंदर इश्क़ मुस्तफ़ा की शमा को रोशन कर दिया जाए। और आपका खुद अकीदा ये था, आपका खुद अकीदा ये था इलामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का। आपने एक सैयद को 1935 आपने एक सैयद को एक ख़त लिखा और आपने फरमाया कि मेरा बस यही है, मेरी अंदर की दवा बस यही है, मेरे जाहिर की नहीं, मेरे बातिन की दवा बस यही है कि वो इश्क़ मुस्तफ़ा हो और मैं दरूद हुजूर पर पढ़ता जाऊं, मैं दरूद हुजूर पर पढ़ता जाऊं। तो आपने फरमाया कि मेरे बातिन की, मेरे अंदर की दवा बस यही है कि मैं इश्क़ मुस्तफ़ा में हुज़ूर अलैहिस्सलाम पर दरूद पढ़ता जाऊं, आप पर दरूद भेजता जाऊं, दरूद के नजराने भेजता जाऊं। और ये कहने वाले एक आम आदमी नहीं थे, ये डॉक्टर मोहम्मद इकबाल थे जिन्होंने पाकिस्तान का ख्वाब दिखाया भी था और ख़ुद देखा भी था। ये वही थे जिनकी बरकतों से ये पाकिस्तान आया, ये उन हस्तियों में से एक हस्ती थे कि जिनकी बरकतों से ये पाकिस्तान बना, ये वो थे जिनकी गोरे भी इज्जत करते थे, ये वो थे जिनके बारे में गोरों ने ये तक कह दिया, उन्होंने कहा कि इतना नुकसान हमें तलवार ने नहीं पहुंचाया जितना नुकसान हमें डॉक्टर इलामा इकबाल के कलम ने पहुंचा दिया है, मगर अब बात यहाँ तक आ पहुँची है, बात यहाँ तक आ पहुँची है कि कलम चल चुका है और वो तहरीर लोगों तक पहुंच चुकी है, अब हम कुछ करना भी चाहें तो नहीं कर सकते। मैं जब इंग्लैंड में था तो आप लोग यकीन कीजिए, मुझे मेरे पीर मुर्शिद, मेरे बाबा जान सैयदी शेख मोहम्मद मुहसिन मुनव्वर यूसुफी, मुझे वो अक्सर फ़ोन करते थे
और जब भी उनका फ़ोन करना, मैं 6-7 साल रहा हूँ, जब भी उन्होंने मुझे फ़ोन करना, आखिरी बात ये होती थी, आँखों में होते थे आंसू, और आखिरी बात ये होती थी कि जिधर भी बैठो, जिधर भी बैठो, हुजूर अलैहि सलातो वस्सलाम का जिक्र छेड़ो, उनकी मोहब्बत की शमा लोगों के दिलों में चलाओ, उस खुशबू लोगों के दिलों में फैलाओ, जिधर बैठो उस खुशबू को फैलाते जाओ। ये आपकी हमेशा से नसीहत भी रही है और आपकी वसीयत भी रही है। तो ये बुज़ुर्गान दीन की शान है कि वो अपनी औलादों को, अपने मुरीदीन को ये सबक नहीं पढ़ाते कि जाओ और दुनिया की दौलत कमाओ और ढेर कमाओ, मगर वो आखिरी बात ये करते हैं और कहते हैं कि नसीहत भी समझो और वसीहत भी समझो, कि हुज़ूर अलैहि सलातो वस्सलाम की मोहब्बत की खुशबू को लोगों के अंदर फैलाओ। और फिर आगे ये भी फरमाया, आगे ये भी फरमाते थे कि अगर ए बेटे, अगर ऐसे ना किया, अगर ऐसे ना किया तो फिर मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूँगा। और यह आपकी हमेशा नसीहत भी रहती थी और वसीहत भी रहती थी कि अपनी औलाद को माफ़ नहीं करेंगे अगर हुज़ूर का ज़िक्र नहीं फैलाएंगे। तो ये बुज़ुर्गान दीन की शान है। इमाम शाफ़ई आप फरमाते हैं कि मेरे महबूब की बातें छेड़ो, मेरे महबूब की बातें छेड़ो, उनका तस्करा ऐसी कस्तूरी है कि छेड़ते जाओ और फैलती जाएगी, छेड़ते जाओ और फैलती जाएगी। हज़रत कासिम बिन मोहम्मद आप फरमाते हैं कि हुजूर के एक सहाबी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत में ऐसे गिरफ़्तार हुए, आप ऐसी मोहब्बत हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से करते थे कि इतना रोते थे कि आपकी आँखों की बिनाई चली गई, आपकी आँखों की बिनाई चली गई। तो सहाबा इकराम इकट्ठे हुए और ताज़ियत के लिए उन सहाबी की बारगाह में हाजिर हुए और गए उधर ताज़ियत के लिए। तो उन सहाबी ने, जो कि जिनके पास सब बिनाई ना रही, उन्होंने फरमाया मुझे इस बात का दुख नहीं, मुझे इस बात का दुख नहीं कि मेरे आँखों की बिनाई चली गई है, मुझे तो दुख इस बात का है कि मैं रोता हूँ कि अब मैं उस ताजदारे दो जहाँ की ज़्यारत कैसे करूँगा कि जब भी दिल बेचैन होता था, जब भी दिल बेकरार होता था, मैं हाजिर होता था ताजदारे दो जहाँ की बारगाह में, उनकी मजलिस में उनका चेहरा देख लेता था और यही मेरी बेकरारी का हल था, उनका चेहरा देख लेता था, सुकून मिलता था। आज मुझे इस चीज़ का अफसोस नहीं कि मेरी आंखें गई हैं तो क्यों गई हैं, मगर इस चीज़ का दुख है कि अब मैं उनकी ज़्यारत कैसे करूँगा, अब मैं उनकी ज़्यारत कैसे करूँगा। क्या पेश करें जाना, क्या चीज़ हमारी है, क्या पेश करें जाना, क्या चीज़ हमारी है, ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है। ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है। हज़रत बिलाल हबशी रदी अल्लाह ताला मुअज़्ज़िन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत बिलाल हबशी, कभी आपका मालिक मेखें ठोकता और कभी आपको बाजार के अंदर लिए फिरता,
अरब की तपती हुई गर्मी के अंदर, रेगिस्तानों के अंदर आपको लिए फिरता, आप पर जुल्म करता, आपको मारता, मगर आप मुस्कुराते थे, आप मुस्कुराते थे। तो लोगों ने उनसे पूछा, एक बंदे ने, कि ए बिलाल ये क्या तमाशा है, ए बिलाल ये क्या तमाशा है कि वो तुझे मारता है, वो तुझ पर जुल्म करता है, मगर तू है कि मुस्कुराता है, तू है कि मुस्कुराता है। कभी तुझे अरब के रेगिस्तानों के अंदर लिए फिरता है। तो हज़रत बिलाल हबशी फरमाते हैं कि मैं इसलिए मुस्कुराता हूँ, उसकी वजह ये है कि मेरा महबूब मुझे देख रहा है। जब कोई मिट्टी का बर्तन लेना हो, लेने से पहले बंदा उसको बजा बजा के देखता है कि मिट्टी का बर्तन पका हुआ है कि नहीं है, मिट्टी का बर्तन पका हुआ है कि नहीं है। तो बिलाल हबशी ने फरमाया कि मेरा मालिक भी शायद देख रहा है कि बिलाल हबशी पका हुआ है कि नहीं। तो यही बात है इश्के मुस्तफ़ा की, कि उनको अपनी दर्द वो भूल चुके थे। जब इश्के मुस्तफ़ा की बात आई, आपने इस्लाम का दामन उन हालात में भी ना छोड़ा, आपने इस्लाम का दामन उन हालात में भी ना छोड़ा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अभी ऐलान नबुव्वत नहीं हुआ था, अभी ऐलान नबुव्वत नहीं हुआ था। तो मामला ये था कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपने इस्लाम कबूल फरमा लिया और आप हजूर की बारगाह में बार बार हाजिर होते, हजूर मुझे इजाज़त दें मैं जाके इस्लाम का पैगाम आगे फैलाऊं, मुझे इजाज़त फरमाएं कि मैं इस्लाम का पैगाम आगे फैलाऊं, मगर हजूर इजाज़त ना फरमाते थे। आप बार बार हजूर की बारगाह में आकर अर्ज किया करते थे मगर हजूर इजाज़त ना फरमाते थे। मगर फिर एक दिन हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अच्छा अबू बकर जाओ और जाओ जाकर इस्लाम का पैगाम फैलाओ। अब जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चंद सहाबा के साथ गए, तो कुफार ने आप पर ऐसा हमला किया और ऐसा जुल्म किया कि लिखा हुआ है कि आपका चेहरा तक नहीं पहचाना जाता था, इतना खून कि आपका चेहरा तक नहीं पहचाना जाता था। और आप फिर हाजिर हो गए और फिर लोगों के अंदर इस्लाम का पैगाम फैलाने लग गए। ये इश्क़ मुस्तफ़ा था, ये मोहसिन कायनात से मोहब्बत का अंदाज था। कि पीछे जब ग़ज़वा तबूक का मौका आया तो हज़ूर अलैहिस्सलाम ने सहाबा से कहा, अपना अपना माल ले आओ जो जितना ला सकता है। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपने फिर सिद्दीक होने की एक मिसाल कायम की, आपने फिर हज़ूर अलैहिस्सलाम के महबूब होने की एक मिसाल कायम की। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप तशरीफ़ लेकर गए और आप एक सुई तक जितना माल आपका था आप सब उठा लाए। ने पूछा, अबू बकर पीछे क्या छोड़ा, अबू बकर पीछे क्या छोड़ा? तो हज़रत अबू बकर ने फरमाया, हुजूर पीछे सिर्फ अल्लाह और उसका रसूल छोड़ा। क्या पेश करें जाना, क्या चीज़ हमारी है, आयशा सिद्दीका तैयबा ताहिरा जाहिदा आबिदा रज़ी अल्लाह अन्हा, आप फरमाती हैं कि एक मरतबा हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी आए, एक सहाबी आए और उन्होंने फरमाया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब भी तबीयत बेचैन होती है, जब भी दिल बेकरार होता है, तो आपकी बारगाह में हाजिर होता हूँ, आपकी बारगाह में हाजिर होता हूँ और आपके चेहरे की ज़ियारत कर लेता हूँ। दिल को सुकून भी मिल जाता है, दिल का करार भी हो जाता है कि जब आपके चेहरे अनवर की मैं ज़ियारत करता हूँ तो दिल को सुकून मिल जाता है। मगर या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दिल है कि परेशान है, दिल है दिमाग है कि परेशान है, कुछ परेशानी है। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ तो जब जब भी दिल बेकरार होता है आ जाता हूँ आपकी बारगाह में और चेहरा अनवर की ज़ियारत करता हूँ, मगर वो दिन, वो कयामत के बाद क्या होगा, वो कयामत के बाद क्या होगा जब दिल बेकरार होगा, जब दिल बेचैन होगा, तब आपकी कैसे ज़ियारत करूँगा। आप तो कहीं ऊंचे मुकामात पर अंबियाए कराम के साथ मौजूद होंगे, मगर मुझे लगता है कि मेरा मुकाम वहाँ नहीं होगा, हम किसी निचले मुकाम में होंगे। तो या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तब जब दिल बेचैन होगा, जब दिल को सुकून नहीं होगा, तब किधर जाऊँगा, तब किस जगह जाऊँगा, तब आपकी ज़ियारत कैसे करूँगा। तो अभी हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत आयशा फरमाती हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब ये सुना तो आप खामोश हो गए, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम खामोश हो गए और अभी लब हिले नहीं थे कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाते हैं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाते हैं और फरमाते हैं कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है, वमन युतीउल्लाह वर रसूल फौलाइका मअल्लज़ीन अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन्नबिय्यीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाए वस्सालिहीन, और जो अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म माने तो उसे उनका साथ मिलेगा जिन पर अल्लाह ने फजल किया, यानी अम्बिया और सिद्दीक और शहीद और नेक लोग। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उनको ये ग्लैड टाइडिंग दी, ये मुबारकबाद दी, वहसुना उलाइका रफीका, और ये क्या ही अच्छे साथी हैं। तो ये हैं मोहसिन कायनात कि अभी लब हिलते नहीं हैं और मुरादों को पूरा करते हैं, ये हैं मुहसिन कायनात। मेरे दादा पीर मुर्शिद सैयद बाबा यूसुफ़ अली नगीना, मेरे पीर मुर्शिद सैयदी शेख मोहम्मद मोहसिन मुनव्वर यूसुफ़ी, आप मेरे दादा पीर मुर्शिद का अक्सर ये शेर पढ़ते हैं, लब हिले नहीं तो चाय बदलाया, कि अभी तो लब हिले नहीं, अभी तो हाथ उठे नहीं, और ऐसे ही इतने में किबला बदल गया, ऐसे ही इतने में किबला बदल गया। ये आपकी ख्वाहिश थी कि बैतुल मुकद्दस से किबला हमारा काबा बन जाए, तो अभी तो आपके लब हिले नहीं थे, अभी तो हाथ उठे नहीं थे। तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पैगाम आता है, वही नाजिल होती है कि महबूब क़िबला बदल चुका है। तो ये है मुहसिन कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक, ये है हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान मुबारक। और फिर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक और हदीस पाक है कि जो जिससे मोहब्बत करता है कयामत के दिन वो उसी के साथ होगा, जो जिससे मोहब्बत करता है कयामत के दिन वो उसी के साथ होगा। तो ये हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत है। और जैसे अलामा इकबाल ने फरमाया कि अगर मुसलमानों को एक होना है तो इश्क़ मुस्तफ़ा उनके अंदर होना पड़ेगा। और ये कॉन्स्टेंस पैडविक की जैसे मैंने मिसाल दी, उसने कहा कि अगर मुसलमानों को अलग करना है तो इश्क़ मुस्तफ़ा को निकालना होगा। इसको अलामा इकबाल ने पहचान लिया था और अलामा इकबाल ने फरमाया कि नहीं, इश्क़ मुस्तफ़ा डालोगे तो मुसलमान एक कौम बन जाएंगे, ये एक बाजू बन जाएंगे। और यही
بندہ نجید اکثر یہ چیز عرض کرتا ہے کہ, اور یہ علامہ اقبال بات فرمایا کرتے تھے رحمۃ اللہ علیہ, علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ آپ ایک اللہ کے ولی تھے, میرے پیر و مرشد آپ سے بڑی محبت فرماتے ہیں, آپ فرمایا کرتے تھے کہ ایک عشق مصطفیٰ کی شمع جو ہے یہ دلوں میں روشن ہونا بہت ضروری ہے مسلمانوں کو ایک قوم رہنے کے لیے. اور دوسرا علامہ اقبال فرماتے تھے, علامہ اقبال فرماتے تھے کہ جس طرح حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کے بادشاہ ہیں, جس طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام تاجدار انبیاء ہیں, اسی طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک امت ہے. آپ نے فرمایا کہ کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام تاجدار انبیاء ہیں, اس لیے ان کی امت ہونے کے ناطے ہم پر بھی یہ ایک رسپانسبلٹی ہے کہ ہم بھی ویسا ہی حق ادا کرنے کی کوشش کریں جیسے تاجدار انبیاء کی ہم امت ہیں, تاکہ لوگ بھی جب کہیں قیامت کے دن تو وہ کہیں کہ جا رہے وہ, یہ امت ہی یہ ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا, یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں سے ہے. تو یہ ہمارے اوپر ایک ڈیوٹی ہے, ہمارے اوپر ایک رسپانسبلٹی ہے, وقت جاگنے کا ہے, وقت جاگنے کا ہے, اٹھیں اور حضور کا پیغام پھیلائیں, جس جگہ بیٹھے تاجدار انبیاء کا قصہ چھیڑیں. یہ ایک وہ کستوری ہے جو خود آپ کو تو خوشبودار کرے گی آپ کے ساتھ جڑنے والوں کو بھی خوشبودار کرے گی. تو بات یہ کہ جانا سب نے ہے مگر کس طرح کوئی جائے یہ ہم پر ہے, کس طرح کوئی جائے یہ ہم پر ہے. یہی شعر ہے نا جی, جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے, یہ جان تو آنی جانی ہے, اس جان کی تو کوئی بات بات. تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں حق بیان سننے اور سمجھنے کی اور اس کو بیان کرنے کی توفیق عطا